ये ले जा अपनी चिड़िया को। मम्मी आप चिड़िया को बाहर क्यों फेंक रही हैं? चल भाग जा यहाँ से। भैया ये मेरी चिड़िया है, आप इसके लिए घर बना दो ना। हाँ छोटी, मैं इसके लिए घर बनाता हूँ। शायद ये लकड़ी घर बनाने के काम में आ जाएंगी। सबसे पहले इन सभी लकड़ियों को जोड़ लेता हूँ और इसको गोल घेरे में काट लेता हूँ। अगर आपको भी मेरी कलाकारी पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब इसके बीच में भी एक लकड़ी लगाकर इनको कुछ इस प्रकार से लगा देता हूँ। अब इस पर कलर कर देता हूँ जिससे ये अच्छा दिखे। ये बन गया चिड़िया के लिए घर। देखो बहन, मैंने चिड़िया के लिए घर बना दिया है। वाह भैया, मजा आ गया।